अस्सलाम वालेकुम। आज हम कवर करेंगे इलेक्ट्रिकल कंडक्शन ऑफ द हार्ट। हार्ट खुद से अपने इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस जनरेट करता है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, जिसके थ्रू वो कॉन्ट्रैक्शन करता है एट्रिया की और फिर देन वेंट्रिकल्स की, जिसकी मदद से कॉन्ट्रैक्शंस होती है हार्ट की और ब्लड पंप होता है। अब ये कुछ स्टेप्स में होता है। सबसे पहला है एस ए नोड। एस ए इज़ द प्राइमरी पेस मेकर विच इज़ साइनो एट्रियल नोड, और ये 60 to 100 बीट्स पर मिनट में इम्पल्सेस जनरेट करता है। देन है ए वी नोड विच इज़ एट्रियो वेंट्रिकुलर नोड, जो कि सेकेंडरी पेस मेकर है हार्ट का और बैकअप पेस मेकर भी कहलाता है, और ये 40 to 60 बीट्स मिनट पे इम्पल्सेस जनरेट करता है। नेक्स्ट इज़ बंडल ऑफ हिस। बंडल ऑफ हिस लेफ़्ट और राइट में डिवाइड होते हैं और फिर इम्पल्सेस को लेके जाते हैं लेफ़्ट एंड राइट ऑफ द हार्ट। देन है बंडल ऑफ ब्रांचेस, जो कि इम्पल्सेस को फिर परकंजी फाइबर्स तक लेकर जाते हैं। परकंजी फाइबर्स 30 to 40 बीट्स मिनट पर काम करता है। अगर एस ए और ए वी नोड्स फेल हो जाते हैं तो फिर बैकअप सिस्टम, बाकी जो नीचे बैकअप सिस्टम होता है वो सारा काम करता है इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस जनरेट करने के लिए। अब है हमारे पास ऑस्कल्टेटिंग हार्ट साउंड्स। 5 एरियाज़ होते हैं ऑस्कल्टेट करने के लिए हार्ट को। फर्स्ट इज़ आयोटिक, जो कि राइट इंटरकोस्टल स्पेस पे होता है। नंबर सेकंड इज़ पल्मोनिक, जो कि लेफ़्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे होता है। देन थर्ड अर्क पॉइंट, जो कि थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस पे होता है। फोर्थ ट्राइकस्पिड, जो कि फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे होता है। एंड फिफ्थ इज़ माइट्रल, जो कि लेफ़्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे होता है। इनको हम इजीली इस निमोनिक से याद कर सकते हैं। ऑल पीपल enjoy टाइम मैगजीन्स। ए फॉर आयोटिक, पी फॉर पल्मोनिक, ई अर्ब, टी ट्राइकस्पिड एंड एम माइट्रल। अब हार्ट साउंड प्रोड्यूस करता है, कौन से नॉर्मल होते हैं एंड कौन से एबनॉर्मल होते हैं। S1, जो कि माइट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल्व के क्लोजर की वजह से बनता है, जब वो क्लोज होते हैं तब साउंड बनता है लव, जिसको S1 कहते हैं। एंड देन S2 डब साउंड, जो कि आयोटिक और पल्मोनिक वॉल्व के क्लोजर की वजह से बनता है। लव डब साउंड इज़ नॉर्मल फॉर हार्ट। एबनॉर्मल हार्ट साउंड में S3 होता है, जो कि अर्ली डायस्टोल की वजह से बनता है, एंड S4 जो कि लेट डायस्टोल की वजह से बनता है। S3 एंड S4 दोनों एबनॉर्मल वेंट्रिकुलर फिलिंग की वजह से होता है, जिसकी वजह से एक्स्ट्रा हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। नेक्स्ट इज़ डिफरेंस बिटवीन सिस्टोल एंड डायस्टोल। सिस्टोल में हार्ट पंप करता है, मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट होता है, एंड डायस्टोल में हार्ट रिलैक्स होता है, जिसकी वजह से ब्लड फिल होता है हार्ट में। तो आप लोगों ने याद रखना है, सिस्टोल इज़ इक्वल टू स्क्वीजिंग वाइल डायस्टोल इज़ इक्वल टू रिलैक्सिंग। Thank you so much for watching. I hope this video is helpful for you. If you find this video helpful, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much, and Allah Hafiz.